الشكر وبالله التوفيق الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما لیول ٹو ہے اس کا سبق نمبر 14 ہم اللہ کی توفیق سے پڑھیں گے سورۃ التوبہ ہے اور اس کی آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 31 تک آج کے ہمارے اس لیسن کا حصہ ہوگی کل الحمدللہ ہم نے سورۃ الانفال کو مکمل کیا تھا آج ہم سورۃ التوبہ کو شروع کرنے جا رہے ہیں تو جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ ہمارا طریقہ کار یہ ہے کہ ہم جب بھی کسی سورت کو شروع کرتے ہیں تو پہلے ہم اس سورت کا مختصر تعارف پڑھ لیتے ہیں کہ سورت کی اگر فضیلت میں کوئی حدیث ہے اسے پڑھ لیتے ہیں یہ مکی سورت ہے یا مدنی ہے اس کی آیات کتنی ہیں اور کب نازل ہوئی اور اس کے علاوہ اس سورت کے موضوعات کون کون سے ہیں یہ ہم خلاصے کے اندر پڑھ لیتے ہیں کورس کے مقاصد اور کورس کا تعارف آپ کے سامنے ہے تو آئیے سورۃ توبہ کے تعارف کی طرف چلتے ہیں سورۃ توبہ مدینہ منورہ میں نازل ہوئی جو کہ 129 آیات پر مشتمل ہے یہ سورۃ دو ناموں سے مشہور ہے ایک توبہ اور ایک براءہ سورۃ التوبہ یا سورۃ البراءہ توبہ اس لحاظ سے کہ اس میں ایک جگہ بعض اہل ایمان کے قصوروں کی معافی کا ذکر ہے اور توبہ کا کثرت سے ذکر ہے اور برا کس اعتبار سے ہے کہ اس کے آغاز میں ہی مشرکین سے بری الذمہ ہونے کا اعلان کیا گیا ہے ٹھیک ہے جی تو اس اعتبار سے اس سورت کا نام سورت التوبہ یا سورت البراءہ یہ دونوں اس کے نام معروف ہیں یہ قرآن مجید کی واحد سورت ہے جس کے آغاز میں بسم اللہ نہیں ہے اب اس کی کیا وجہ ہے واللہ اعلم بالصواب امام راضی رحمہ اللہ نے اس کی جو ایک وجہ لکھی ہے کہ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس کے آغاز میں بسم اللہ نہیں لکھوائی تھی اس وجہ سے صحابہ کرام نے بھی نہیں لکھی اور بعد کے لوگ بھی اس کی پیروی کرتے رہے یہ اس بات کا مزید ثبوت بھی ہے کہ قرآن مجید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جوں کا تو لینے اور جیسا دیا گیا تھا ویسا ہی اس کے محفوظ رکھنے میں کس درجے احتیاط اور اہتمام سے کام لیا گیا کہ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو صورتیں سکھلائیں جن آیات کو جہاں پر رکھنے کے بارے میں بتلایا صحابہ کرام نے قرآن مجید کو ویسے ہی محفوظ کر لیا اور بعض علماء مفسرین نے اس کی یہ وجہ بھی بیان کی ہے کہ سورۃ التوبہ جو ہے یہ اصل میں سورۃ الانفال کا ہی تتمہ ہے مطلب یہ اسی کو مکمل کرتی ہے ان دونوں صورتوں کے موضوعات آپس میں بہت زیادہ ملتے جلتے ہیں تو اس وجہ سے یہ گویا کہ ایک نئی صورت تو ہے سورۃ التوبہ کے نام سے لیکن یہ اصل میں سورۃ الانفال کا ہی تتمہ ہے اسی کو مکمل کرتی ہے تو واللہ عالم اس کے مختلف یہ اسباب اس کے علاوہ بھی کچھ وجوہات مفسرین نے بیان کی ہیں ان میں سے جو دو سب سے زیادہ مضبوط تھی وہ آپ کے سامنے بیان کی گئیں اس کی فضیلت کے اندر ہم یہ کہہ سکتے ہیں یہ اہمیت کے اندر کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا کہ تم خود سورۃ برات سیکھو اور اپنی عورتوں کو سورۃ نور سکھاؤ تم خود سورۃ برات سیکھو اور اپنی عورتوں کو سورۃ نور سکھاؤ سورۃ التوبہ کی اگر ہم عناوین یا اس کے موضوعات دیکھیں تو اس کے موضوعات کے اندر اس کی ابتدا میں مشرکین سے برات ہے اب جو اپنے معاہدے پر قائم نہیں رہتے تفصیل آ رہی ہے کفار مکہ کے مسلمانوں سے افضل ہونے کے دعوے کا رد کیا گیا ہے غزوہ حنین کے واقعات کو 3 آیات کے اندر اختصار کے ساتھ بیان کیا گیا ہے جو آج ہی انشاءاللہ ہم پڑھیں گے یہودیوں کا شرک اور ان کے باطل عقائد کو بیان کیا گیا ہے جہاد کے احکامات ہیں اس صورت میں بھی اہل ایمان کو جہاد پر ابھارا گیا ہے غزوہ تبوک کی تیاری کا ذکر ہے جو انشاءاللہ ہم آنے والے سیشنز کے اندر پڑھیں گے اور اسی طرح
हिजरत के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जो गारे सोर में होने वाली गुफ्तगू है, इन्नल्लाह मअना, वो है मसारफ़ ज़कात का ज़िक्र है कि ज़कात किन किन लोगों को देनी चाहिए। मस्जिद ज़िरार का वाक़िया है, मस्जिद कुबा की फजीलत है, ग़ज़वा तबूक से मुनाफिकों को रोक कर मुसलमानों और मुनाफिकीन को बिल्कुल उनका फ़र्क वाज़ेह कर दिया गया और मुनाफिकीन की हरकत पर उनकी तंबीह की गई है। जिहाद से पीछे रहने वालों को जर्जर तौबीख की गई है और सच्चे ईमान वालों को मलामत के बाद मुआफ़ी का ऐलान किया गया है। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह तमाम मौजूआत हैं। कुछ मौजूआत आज हम कवर करेंगे 31 आयात में और बाकी मौजूआत इंशाल्लाह आने वाले दिनों के अंदर अल्लाह की तौफीक से पढ़ेंगे। जी तो चलिए सूरह तौबा की इब्तिदा करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही। सूरत की इब्तिदा बरा से है तो इसी वजह से इस सूरत का एक नाम बराअ भी है। पहला जो इस सूरत का पेज है जो कुरान मजीद का सफ़ा नंबर 187 है, पारा नंबर 10 है, इस पेज पर आयात 1 से लेकर 6 आयात बयान की गई हैं जिनको मुख्तलिफ मौजूआत के अंदर तकसीम किया गया है। अब आपने पढ़ लिया कि ये जो सूरत है ये फतह मक्का के बाद इस सूरत को नाजिल किया गया, हिजरत के बाद यानी मदनी दौर की सूरत है और मदनी दौर के भी जो आखिरी दौर है, आखिरी साल है, उनकी सूरत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही। बरात है अल्लाह की तरफ से और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से। अच्छा, किस के लिए बरात है? इलल्लज़ीना आहदतुम मिनल मुशरिकीन, उन लोगों की तरफ जिनसे तुमने अहद किया था मुशरिकीन में से। मुशरिकीन में से जिन लोगों के साथ तुमने अहद किया था उनके लिए क्या है? बरात। फसीहु फिल अर्द, बस तुम चलो फिरो ज़मीन में। कितना चलो फिरो? अरबाता अशहुर, 4 महीने। वालमु, और जान लो, अन्नकुम, के बेशक तुम, या ये कि तुम, गैरु मुअजिज़िल्लाह, अल्लाह को आजीज़ करने वाले नहीं हो। वअन्नल्लाह, और ये कि अल्लाह, मुख़ज़िल काफिरीन, काफिरों को रुसवा करने वाला है, और ये कि अल्लाह काफिरों को रुसवा करने वाला है। अब हुआ ऐसे कि मक्का के मुशरिकीन में से बहुत से मुशरिकीन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किया गया मुआहिदा तोड़ दिया। तो इस सूरत के अंदर उन मुशरिकीन से बरात का इज़हार किया गया और ये बरात अल्लाह की तरफ से भी और उसके रसूल की तरफ से भी बरात का इज़हार किया गया कि वो जो मुआहिदा था तुमने उसको तोड़ा, अब ऐसा कोई मुआहिदा मुसलमानों के दरमियान और मुशरिकीन के दरमियान बाकी नहीं है। तो मुशरिकीन को एक मोहलत दे दी गई कि 4 महीने तुम्हारे पास टाइम है, इस महीने के अंदर तुम इस मुल्क में चल फिर सकते हो, उसके बाद तुम्हें इसको छोड़ना पड़ेगा। और ये जो बरात का ऐलान था ये कब किया गया? ये 9 सन हिजरी में हज के मौके पर किया गया। फतह मक्का के बाद 9 सन हिजरी में हज के मौके पर किया गया, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताते खुद जो हज किया था वो हजतुल वदा था, वो 10 हिजरी के मौके पर था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का आखिरी हज था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा का आखिरी साल था 10 सन हिजरी। ये बरात का इजहार किया गया उससे एक साल पहले 9 सन हिजरी में योम हज अकबर के मौके पर। योम हज अकबर, अल हजुल अकबर कहते हैं जो योमुन नहर 10 ज़िलहज्जा का दिन होता है उसको हज अकबर कहते हैं। हमारे यहाँ जो लोगों में ये मशहूर है ना कि जिस दिन हज और जुमे का दिन एक साथ आ जाए वो हज अकबर होता है, तो वल्लाहु आलम ऐसी हमें कोई भी दलील कुरान और हदीस से नहीं मिलती। आयत नंबर 3 का तर्जमा सुनिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया वा आज़ानुम मिनल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से आज़ान है, मतलब पुकार है। किस की तरफ? इलन नासी, लोगों की तरफ। कब है? यौमल हज्जिल अकबरी, हज अकबर के दिन। ये वही 9 सन हिजरी में जो हज था जिसके अमीर हज़रत अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मुकर्रर किया गया था। अच्छा, क्या पुकार है, क्या आज़ान है? अन्नल्लाह बरी मिनल मुशरिकीन, ये कि अल्लाह बरी है मुशरिकों से, ये कि अल्लाह बरी है मुशरिकों से। व आज़ान मिनल्लाह व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से ये पुकार है, ये ऐलान है,
इलन नासी लोगों की तरफ यौम الحج الاکبری حج اکبر کے دن کیا کہ ان اللہ بری من المشرکین یہ کہ اللہ رب العزت بری ہے مشرکین سے و رسول ہو اور اس کے رسول بھی فَإِن تُبْتُمْ پس اگر تم نے توبہ کی فَهُوَ خَيْرُ لَكُمْ تو وہ تمہارے لیے بہتر ہے مشرکین میں سے اگر مخاطب کیا جا رہے ہیں ان کو جو توبہ کرنا چاہتے ہیں تو اگر تم نے توبہ کی تو وہ تمہارے لیے بہتر ہے مگر اگر مطلب اگر تم نے توبہ کر دی تو پھر تمہیں یہاں پر رہنے کا حق حاصل ہے کیونکہ تم دین اسلام کے اندر داخل ہو چکے ہو وَإِن تَوَلَّيْتُمْ اور اگر تم پھر گئے تم نے توبہ نہ کی تم پھر گئے روگردانی کی فَعْلَمُوا تو جان لو أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ یہ کہ تم اللہ کو عاجز کرنے والے نہیں ہو وَبَشِّرِ الَّذِينَ كَفَرُوا اور خوشخبری دیجئے کافروں کو کس چیز کی بھی عذاب علیم دردناک عذاب کی تو پہلے بھی یہ جو ٹاپک ہے گزر چکے ہیں آپ کو یاد ہوگا کہ کسی بری چیز کی خوشخبری تو ہمیشہ اچھی بات کی ہوتی ہے لیکن یہ ان کی مزید ایک ان کے لیے ڈانٹ ہے ڈپٹ ہے اور اس بات کے اندر تاکید ہے کہ تمہیں دردناک عذاب کی خوشخبری ہو اور آپ کو پتہ ہے آپ کی بھی زبان میں آپ کے بھی لہجے کے اندر آپ نے کسی کو تنبیہ کرنی ہو تو پھر آپ اسے کسی بری چیز کی خوشخبری دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے پھر آپ کو بھی سرپرائز ملے گا آپ کو بھی خوشخبری ملے گی اس دن مطلب آپ ڈرا رہے ہیں لیکن آپ خوشخبری کا لفظ استعمال کریں تو بالکل اسی طرح بشارت دیجئے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا کس چیز کی بی عذاب علیم دردناک عذاب کی کسی اچھی چیز کی نہیں دردناک عذاب کی تو میں نے کہا جو حج اکبر ہے اس سے مراد جو 10 ذی الحجہ کا دن ہوتا ہے جس دن حج کے اکثر اعمال کیے جاتے ہیں جس کو یوم النحر بھی کہتے ہیں قربانی کی جاتی ہے کنکریاں ماری جاتی ہیں طواف افاضہ وغیرہ کیا جاتا ہے تو یہ جو اس کو آپ کہہ لیجئے اس دن کو کیا کہتے ہیں حج اکبر دوسرے اشارے کی طرف چلتے ہیں اب اس آیت کریمہ میں آیت نمبر 4 میں ان مشرکین کا ذکر ہے جنہوں نے عہد نہیں توڑا تو ان کے بارے میں مسلمانوں کو یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا معلومات دی جا رہی ہیں یا کیا حکم دیا جا رہا ہے اِلَّا الَّذِينَ سِوَائِ ان لوگوں کے عَاهَدْتُم مِّنَ الْمُشْرِقِينَ مشرکین میں سے جن کے ساتھ تم نے عہد کیا یہ جو عَاهَدَا ہے یہ کل بھی چپٹر گزرا تھا حَاسَبَا کے پیٹرن پر ہے حَاسَبَا يُحَاسِبُ اور عَاهَدَا يُعَاهِدُ جن سے تم نے عہد کیا ثُمَّ پھر لَمْ يَنْقُسُوكُمْ شَيْئَا انہوں نے تمہیں کچھ بھی نقصان نہیں پہنچایا لَمْ يَنْقُسُوكُمْ نہیں انہوں نے نقصان پہنچایا تمہیں شیئا کچھ بھی انہوں نے تمہیں کچھ بھی نقصان نہیں پہنچایا یہ پہلی چیز اور دوسری وَلَمْ يُذَاهِرُوا عَلَيْكُمْ أَحَدًا وَلَمْ يُذَاهِرُوا اور تمہارے خلاف انہوں نے کسی کی مدد نہیں کی وَلَمْ يُذَاهِرُوا عَلَيْكُمْ أَحَدًا اصل میں یہ جو ظاہر یظاہر یہ بھی حاسب یحاسب ہے اس کا مطلب کیا ہے کہ کسی ایک کے خلاف دوسرے کی مدد کرنا تاکہ وہ اس پر غالب آ سکے تو یہ جو مشرکین ہیں نہ تو انہوں نے عہد توڑا نہ تمہارے خلاف کسی دوسرے گروہ کی مدد کی وَلَمْ يُظَاهِرُوا عَلَيْكُمْ أَحَدًا تو ان کے بارے میں کیا حکم ہے فَأَتِمُّوا پس پورا کرو الیہم ان کی طرف عہدہم ان کا عہد جو تمہارا عہد ان کے ساتھ ہوا تھا وہ پورا کرو الی مدتہم جتنی اس کی مدت ہے جتنی اس عہد کی ٹائمنگ ہے کہ تم اتنے عرصے تک انہیں کچھ نہیں کہو گے وہ تمہاری امان کے اندر ہے اس کی طرح تم اس عہد کو پورا کرو ان اللہ بے شک اللہ یحب المتقین متقین سے محبت کرتا ہے تو کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ جو عہد ہے جو امانت ہے جو سچ بولنا ہے نہ صرف مسلمانوں کے ساتھ بلکہ غیر مسلموں کے ساتھ بھی عہد کیا تو اس کی پاسداری کرنی ہے وعدہ کیا تو اس کو پورا کرنا ہے امانت انہوں نے رکھی تو اس کے اندر امانت سے کام لینا ہے خیانت نہیں کرنی اور سچ بولنا ہے یہ تمام اخلاقیات نہ صرف مسلمانوں کے ساتھ بلکہ غیر مسلموں کے ساتھ بھی ہے اور اللہ رب العزت نے کیا فرمایا اللہ متقین کو پسند کرتا ہے مطلب
अहद को पूरा करना ये तकवे की अलामत है, ये अल्लाह से डर की अलामत है कि कोई बंदा अपना अहद ना तोड़े। इन अल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत मुत्तकीन को पसंद करता है। अल्लाह ने फरमाया फ़ाइज़न सलखल अशहुरुल हुरुमु, बस जब गुजर जाएं या निकल जाएं हुरमत वाले महीने, बस जब गुजर जाएं हुरमत वाले महीने, फ़क्तुलुल मुशरिकीना, तो कत्ल करो मुशरिकीन को। जब हुरमत वाले महीने गुजर जाएं तो क्या करो, मुशरिकीन को कत्ल करो। हैथु वजदतुमूहुम, जहां कहीं तुम उन्हें पाओ, वखुदूहुम और उनको पकड़ो, वहसुरूहुम और उन्हें कैद करो। हिसार, उर्दू में भी जो हिसार का लफ्ज़ है ना, कैद के माने में इस्तेमाल होते हैं, ठीक है, इसी से महसूर भी है, कैदी के लिए महसूर स्वाद के साथ। वहसुरूहुम और उन्हें कैद करो, वक़ुदू और बैठो, वक़ुदू और बैठो, लहुम उनके लिए कुल अमरसद, हर घाटी में, हर घाटी में उनके लिए बैठो। मतलब पहले यहाँ तक आयत की तफसीर समझ लीजिए कि मुशरिकीन के, अच्छा यहाँ पर अब ये जो अल अशहुरुल हुरुम है, जब ये गुजर जाएं हुरमत वाले महीने, तो तुम्हें चाहिए कि तुम मुशरिकीन के साथ किताल करो, उन्हें कत्ल करो जहाँ कहीं तुम उन्हें पाओ, और उन्हें पकड़ो, उन्हें कैद करो और उनकी गांट के अंदर बैठो। अब देखिए इस हुरमत वाले महीनों से क्या मुराद है। ये जो ऐलान किया गया ये हज के मौके पर किया गया, यानी कि जुलहज्जा के महीने में। तो आपके इल्म में है कि जुलहज्जा का महीना ये हुरमत वाला महीना है, ज़िलकादा, जुलहज्जा और मुहर्रम, और चौथा हुरमत वाला महीना क्या है, रजब, ठीक है। सूरत तौबा के अंदर इसकी तफसील आगे आएगी। तो एक तो बाज़ उलमा ने इसकी ये तफसीर की कि इससे मुराद ये हुरमत वाले महीने, मतलब जुलहज्जा गुजरे, जुलहज्जा के बाद मुहर्रम गुजरे, तो मुहर्रम के गुजरने के बाद हुरमत वाले महीने गुजर गए, तो फिर तुम इनसे किताल करो जिन्होंने शिर किया और तुम्हारा अहद तोड़ा। बाद मुफसरीन ने कहा कि इससे मुराद, हुरमत वाले महीनों से मुराद वो टाइमिंग है, वो मुद्दत है जो मुशरिकीन के साथ अहद में मुकर्रर की गई है, जब वो मुद्दत पूरी हो जाए तो फिर तुम उनके साथ किताल करो। जैसा कि सूरत के शुरू में भी जिक्र है कि तुम चार महीने तक चलो फिरो ज़मीन में, चार महीने तक तुम ज़मीन में चलो फिरो, तो इस वजह से ये दूसरी तफसीर ज़्यादा बेहतर दिखाई देती है। अब देखें, उन्होंने अहद तोड़ा, उनके अहद के बदले में उनके साथ किताल करने का हुक्म दिया जा रहा है, उनको कैद करने का हुक्म दिया जा रहा है, लेकिन साथ एक दरवाज़ा खुला छोड़ा गया। अल्लाह ने फरमाया फ़इन ताबू, बस अगर वो तौबा करें, वह अकामुस्सलाता और नमाज कायम करें, वह आतवुज़्ज़कता और ज़कात अदा करें, फ़खल्लू बस छोड़ दो सबीलहुम उनका रास्ता, फिर उनका रास्ता छोड़ दो। इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह मुआफ़ करने वाला रहम करने वाला है। जी अब ज़रा गौर कीजिए, देखें यहाँ पर दो चीज़ें। पहली चीज़ ये कि तौबा करने, मतलब ईमान लाने के बाद नमाज और ज़कात किस कदर अहमियत वाली है। मतलब अगर कोई नमाज नहीं पढ़ता या ज़कात नहीं देता तो उसका इस्लाम मुकम्मल नहीं है, ये पहली बात। दूसरी बात, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत के बिल्कुल आगाज़ में, आपको पता है कि बाज़ मुसलमान कबाइल ने ज़कात देने से इनकार कर दिया, उन्होंने कहा हम ज़कात नहीं देंगे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि मैं इनके साथ जंग करूँगा, जिन्होंने ज़कात का इनकार किया, माने इन्हें ज़कात। दीगर सहाबाए किराम ने यह कहा कि अबू बकर सिद्दीक आप कैसे उनके साथ जंग करेंगे, हालांकि वो तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह शहादतें का इकरार करते हैं, नमाज़ें पढ़ते हैं, हज का इकरार करते हैं, हज करते हैं, सारे अमाल करते हैं, बस ज़कात का इनकार कर रहे हैं, आप कैसे जंग करेंगे। अल्लाह अकबर, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सीने को खोला, तो उन्होंने इसी आयत से इस्तिदलाल किया, सूरत तौबा की आयत नंबर 5 से उन्होंने इस्तिदलाल किया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ईमान लाने के बाद नमाज और ज़कात का जिक्र किया। तो जिसने तौबा की, मतलब ईमान लाया अपने पिछले कुफर से, तौबा की और नमाज कायम की और ज़कात अदा की, फ़खल्लू सबीलहुम, तो उनका रास्ता छोड़ दो। इन्होंने ज़कात का इनकार किया, हम इनका रास्ता
नहीं छोड़ सकते। और बाद में सहाबा किराम ने हज़रत अबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की इस फ़काहत पर बिल्कुल उनकी मुआफ़कत की कि बिल्कुल आपका फ़ैसला दुरुस्त था। अगर उस वक्त माने इन्हें ज़कात को रोकने वालों से जंग ना की जाती तो फिर बाद में भी जिसका दिल करता वो एक एक दीन इस्लाम के अरकान को छोड़ते जाते। अल्लाह अकबर। तो उन्होंने इसी आयत से इस्तिदलाल किया था। तो इसे हमें ज़कात की और नमाज की अहमियत पता चलती है। इस पेज के चौथे मौजू की तरफ चलिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया वा इन अहदुन, और अगर कोई एक मिनल मुशरिकीन मुशरिकीन में से इस तजारा का आपसे पना तलब करे। देखिए वही चैप्टर आ गया इस्तग़फ़रा यस्तग़फ़िरु के स्टाइल पर। इस्तजारा यस्तजीरु, इस्तजारा यस्तजीरु, इसमें तलब का माना पाया जाता है अगर कोई आपसे पना तलब करे। फ़ाजिर हो अजिर, तो उसको पना दीजिए। हत्ता, यहां तक कि यस्मा कलाम अल्लाह, वो अल्लाह का कलाम सुन ले। सुम्मा, फिर अबलिग हो, पहुंचा दीजिए उसको। अबलिग, अब लगा युबलिग उसे फिल अमर, अबलिग पहुंचा दीजिए हु उसको, मना हो उसके अमन की जगह। जालिका, ये बेअन्नहुम, सबब ये है कि वो कौमुन, कौम है, ला यालमून, जो इल्म नहीं रखते। वजह यह है कि ये ला इल्म कौम है, शायद के आपकी पना के अंदर ये मुशरिकीन जब आए, पना में आकर अल्लाह का कलाम सुने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक को देखें, आपके रवैये को, सहाबा के साथ आपके मामले को देखें, आपकी तालीमात हसना को देखें, तो उनके दिल के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस्लाम की मोहब्बत पैदा फरमा दें। तो इस वजह से अगर कोई पना तलब करते हैं तो उसको पना दीजिए, यहाँ तक कि वो अल्लाह का कलाम सुने और फिर उसे उसके अमन वाली जगह पर पहुँचा दीजिए। जी, तो अल्लाह की तौफीक से दूसरे पेज की तरफ चलते हैं। सफ़ा नंबर 188 है, पारा नंबर 10 है, आयत नंबर 7 से लेकर 13 तक इस पारे पर मौजूद है या इस सफ़े पर मौजूद हैं। मौजूआत वही अहद का और मुशरिकीन का मौजू जारी है। इस पूरे पेज पर भी यही मौजू है और बड़ी तफसील के साथ, यानी मुसलमानों का या इस्लामिक जो हुक्मरान होता है उसका मुशरिकीन के साथ या कुफार के साथ मुआमला कैसे होना चाहिए, बड़ा ज़रूरी मौजू है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कैफ़ यकूनु लिल मुशरिकीन अहदुन, कैसे हो सकता है, कैफ़ यकूनु, कैसे हो सकता है लिल मुशरिकीन मुशरिकीन के लिए अहदुन को यह अहद, आइंद अल्लाह ही अल्लाह के यहाँ, वह आइंद रसूल ही और उसके रसूल के यहाँ। यानी ये जो अल्लाह के साथ शिर्क करने वाला है, जो अल्लाह के साथ शिर्क करने वाला है उसको अल्लाह या उसके रसूल के साथ अहद की पासदारी का क्या ख्याल। हाँ, कुछ लोगों को इस्तिस्ना दे दिया गया, इल्लल्लदीना, सवाई उन लोगों के, आहद तुम, जिनसे तुमने अहद किया, इंदल मस्जिद हराम, मस्जिद हराम के पास, फमस्तकामु लकुम, बस जब तक वो तुम्हारे लिए इस अहद पर कायम रहें। इस्तकामु इस्तकामत से है ना, मतलब कायम रहना, डट जाना, मतलब जब तक वो तुम्हारे लिए इस अहद पर डटे हुए हैं, कायम है, फस्तकीमु लकुम, तो तुम भी उनके लिए कायम रहो। जब तक वो अहद पर कायम है तो तुम भी अहद पर कायम रहो। दोबारा वही तलकीन कर दी गई कि इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, युहिब्बुल मुत्तकीन, मुत्तकीन को पसंद करता है। गोया के अहद की पासदारी ये तकवा की अलामत है और अल्लाह मुत्तकीन को पसंद करता है। दूसरे मौजू की तरफ चलते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ पर मुशरिकीन की एक हकीकत बयान की कि अगर वो तुम पर गालिब आए तो उनका तुम्हारे साथ रवैया कैसा होगा। और मुशरिकीन और यहूद की कुछ सिफात कबीहा को, बुरी सिफात को बयान किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कैफा, कैसे, व इन यज़हरू अलैकुम, व इन, और अगर, यज़हरू, वो गालिब आए, ठीक है, ज़ाहर यज़हरू, ज़ाहिर आना मतलब गालिब आना, अगर वो गालिब आए, अलैकुम, तुम पर, अच्छा अगर वो तुम पर गालिब आए, ला यरकुबू, रकबा यरकुबू, ला यरकुबू, नहीं वो ख्याल करेंगे, फीकुम, तुम्हारे बारे में, इल्लन, किसी रिश्तेदारी का, किसी कराबत का। इल्लन का क्या मतलब है, कराबत, ये इल्ला नहीं है,
देखिए ये तनवीन के साथ है, इल्लन कराबतदारी को कहते हैं, रिश्तेदारी। अगर वो तुम पर गालिब आए तो वो तुम्हारे बारे में किसी रिश्तेदारी का ख्याल नहीं करेंगे, वाला जिम्मा और ना ही किसी अहद का। जिम्मा का मतलब अहदो पेमा, योर दो नकुम भी अफवाह ही हैं, वो बस अपने मुंहों से तुम्हारे साथ राजी होते हैं, ये जो मामला करते हैं बस ये उनकी जुबानों की हद तक है। वतबा कुलूबुहुम, और उनके दिल इनकार करते हैं, तबा उनके दिल इनकार करते हैं, पीछे हटते हैं, कुलूबुहुम उनके दिल। व अक्सरुहुम, और उनके अक्सर फासिकून, फासिक हैं, और उनके अक्सर क्या हैं, फासिक। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहूद और मुशरिकीन की चंद बुरी सिफात को इन दो आयात में बयान किया, आयत नंबर 9 और 10 में फरमाया इश्तराउ, उन्होंने खरीदा, बिआयतिल्लाह, अल्लाह की आयात को, समनन कलीला, थोड़ी सी कीमत के बदले में, उन्होंने अल्लाह की आयात को थोड़ी कीमत के बदले में खरीदा या बेचा। बेचना या खरीदना इस चैप्टर के दोनों मतलब हो सकते हैं। जदीद अरबी जुबान के अंदर ये खरीदने के माना में इस्तेमाल होता है, इश्तरा, यश्तरी। तो अरबी जुबान में या कदीम अरबी जुबान में या कुरान मजीद की जो फसीह व बलीग अरबी है उसके अंदर ये चैप्टर खरीदने बेचने में दोनों के माना में इस्तेमाल हो सकते हैं। उन्होंने बेचा अल्लाह की आयात को बहुत कम दामों में, फसद्दू अन सबीलिही, बस उन्होंने रोका अल्लाह के रास्ते से। पहला तो ये किया कि अल्लाह की आयात को बेचा, मतलब यहूद का जैसे दिल चाहा, उन्होंने दुनियावी लालच, दुनियावी मफाद के पीछे अपनी किताब के अंदर, अल्लाह की नाजिल करदा किताब के अंदर तब्दीलियां कर दी। फसद्दू अन सबीलिही, अल्लाह के रास्ते से उन्होंने रोक दिया। इन्नहुम, बेशक वो, सा बुरा है, मा कानू यामलून, जो वो अमल करते थे, पास कंटिन्यूज है, जो वो अमल करते थे वो बहुत बुरा है। ला यरकुबूना, ऊपर गुजर चुके ना, ला यरकुबू, वहां पर नून गिर गया था एक कायदे की वजह से, इन की वजह से, इन शर्त, शर्त है, आप पढ़ चुके हैं लेवल 4 में, इन शर्त है, इस वजह से यरकुबूना में नून गिर गया था। ला यरकुबूना, नहीं वो ख्याल करते, फी मोमिन, किसी मोमिन में, इल्लन, किसी रिश्तेदारी का, कराबतदारी का, वला जिम्मा, और ना ही किसी अहद का, वह उलाइका, और यही वो लोग हैं, हुमुल मुअतदून, यही हैं वो हद से तजावुज़ करने वाले। मुअतदून का क्या मतलब होता है जी, हद से बढ़ने वाले, ये हद से बढ़ने वाले लोग हैं, हद से तजावुज़ करने वाले लोग हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनके बारे में फरमाया फ़इन ताबू, पस अगर वो तौबा करें, व अकामुस सलाता, और नमाज को कायम करें, व आतवुस ज़कता, और ज़कात दें, फ़इख्वानुकुम फिद्दीन, तो ये दीन में तुम्हारे भाई हैं। पस अगर ये तौबा करें, नमाज कायम करें, ज़कात दें, तो फ़इख्वानुकुम फिद्दीन, ये दीन में तुम्हारे भाई हैं। मतलब अगर इन मुशरिकीन में से या यहूद में से कोई ईमान ले आता है तो फिर ये तुम्हारे भाई हैं। फ़इख्वानुकुम फिद्दीन, तो पता चला जो अख़ुव्वत है, इस्लामी अख़ुव्वत, इस्लामी भाईचारा, वो इस्लाम और ईमान की बुनियाद पर कायम है। और आगे इसकी मज़ीद तफसील आ रही है। अल्लाह ने फरमाया वनुफस्सिलुल आयाती, और हम तफसील से बयान करते हैं आयात को, लिकौमी यालमून, जानने वाली कौम के लिए, जो कौम इल्म रखती है, हम उसके लिए आयात को तफसील से बयान करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया व इन नकसु ऐमानहुम, और अगर वो तोड़ डालें, ऐमानहुम, अपनी कस्मों को, यमीन उनकी जमा है ऐमान, यमीन उनका मतलब एक कसम और जमा क्या है जी, ऐमान, ज्यादा कस्में। व इन नकसु, और अगर वो तोड़ डालें, ऐमानहुम, अपनी कस्मों को, मिन बादी अहदिहिम, उनको पुख्ता करने के बाद, तो मुराद यहां पर क्या है, अहद को तोड़ देना, कस्मों को तोड़ देना, मतलब अगर वो अपने अहद को तोड़ डालें, ये पहली चीज है। नंबर दो, व तानू फी दीनिकुम, और तान करें तुम्हारे दीन में। तान का क्या मतलब हो जाए जी, तान व तशनी, मतलब ऐब लगाना, कदगन लगाना, तुम्हारे दीन के बारे में उंगलियां उठाएं। फकातिलू, तो तुम किताल करो, अइम्मतल कुफ्री, कुफर के जो सरदारान हैं,
कुफर के जो इमाम हैं बड़े हैं तुम उनसे किताल करो, इन्नहुम बेशक वो ला ऐमान लहुम उनकी कोई कस्में नहीं है, लअल्लहुम यंतहून शायद कि वो रुक जाएं। किताल करने का मकसद क्या है कि वो अपने इस अहद को तोड़ने से और दीन इस्लाम में तान करने से वो रुक जाएं। ये जो आयत करीम है ना बड़ी ज़रूरी आयत करीम है, आयत नंबर 12 सूरह तौबा की। वो कुफार जो मुसलमान ममालिक के अंदर रहते हैं, वो कुफार जो मुसलमान ममालिक के अंदर रहते हैं, मुसलमान हकूमत का ये फ़र्ज है कि उनके जानो माल की हिफाजत करे, उनके जानो माल उनकी इज्जत आबरू की हिफाजत मुसलमान हकूमत का फ़र्ज है। लेकिन अगर वो कुफार दीन इस्लाम पर कोई तान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुछ बुरा करते हैं, आपकी ज़ात की तरफ कुछ उंगलियां उठाते हैं, दीन इस्लाम पर कोई किसी किस्म का ऐब लगाते हैं, तो फिर क्या हुक्म है? फ़क़ातिलू अइम्मतल कुफर, तो फिर उन्हें उनके साथ किताल करना है, अगर जंग भी करनी पड़े लड़ाई भी करनी पड़े तो उनके साथ करनी है। तो दीन के अंदर तान, दीन के अंदर ऐब, अल्लाहु अकबर। एक होती है समझ बूझ, अगर वो समझना चाहते हैं तो मुसलमान उलमा दुआत स्कॉलर हजरात की या इस्लामी हकूमत के अंदर जो सरकर्दा लोग हैं उनकी ये जिम्मेदारी है कि उन्हें दीन इस्लाम के बारे में तालीमात दी जाए, उन्हें दीन इस्लाम के बारे में तालीमात हर चीज़ का पता है, लेकिन उसके बावजूद दीन इस्लाम पर ऐब लगाते हैं, बुराई कुछ बुरा दीन इस्लाम की तरह मंसूब करते हैं, तो फिर हुक्म यह है कि फ़क़ातिलो अइम्मतल कुफ्र, और किताल करने का मकसद नाउज़ बिल्ला कोई उन पर जुल्म नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आयत के आखिर में बताया कि लअल्लहुम यंतहून शायद कि वो रुक जाएं, शायद कि वो इस काम से रुक जाएं। अल्लाह ने फरमाया यहाँ पर सहाबा किराम को मुसलमानों को किताल करने की मजीद रग़बत दिलाई जा रही है, फरमाया अला तुकातिलून कौमन, अला क्यों नहीं तुकातिलून तुम किताल करते, कौमन उस कौम से, नकसु ऐमानहुम जिन्होंने अपनी कस्मों को तोड़ दिया, तुम उस कौम से क्यों जंग नहीं करते जिन्होंने अपनी कस्मों को तोड़ दिया, वहम मुँह भी इखराज रसूल और उन्होंने क्या किया, इरादा किया, वहम मुँह और उन्होंने इरादा किया भी इखराज रसूल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकालने का। यानी अगर तुम मक्का के मुशरिकीन से किताल करने से या जंग करने से डर रहे हो या नहीं कर रहे, तुम रुक रहे हो, तो अल्लाह ने फरमाया तुम क्यों किताल नहीं करते हालांकि उन्होंने एक तो अहद को तोड़ दिया, और याद रखिए अरब के अंदर अहद को तोड़ना दीन इस्लाम से पहले भी एक बहुत मायूब चीज़ थी और दीन इस्लाम ने भी अहद की इस हुरमत को कायम रखा, तो तुम किताल क्यों नहीं करते, उन्होंने अहद को तोड़ा, नंबर दो उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकालने का इरादा किया मक्का से, कत्ल करने का इरादा किया, तफसील गुजर चुकी है, या कैद करने का इरादा किया या मक्का से निकालने का इरादा किया, तीनों सूरतें अल्लाह ने फरमाया वहुम और वो बदा उ कुम, बदा उ उन्होंने इब्तिदा की थी, कुम तुम्हारे साथ, अव्वल मरा पहली मरतबा, पहली मरतबा तुमने तो इब्तिदा नहीं की, उन्होंने आगाज़ किया था, अतख्शौनहुम, अच्छा पहली मरतबा उन्होंने इब्तिदा की सी, इससे मुराद बदर भी हो सकती है कि बदर के लिए वो लोग हज़ार की तादाद में लश्कर लेकर आए थे, तुमने तो लड़ाई की इब्तिदा नहीं की थी, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुल्म करना या मक्का के अंदर कमज़ोर मुसलमानों पर जुल्म करना वो भी मुराद हो सकता है कि उन्होंने इब्तिदा की थी। अतख्शौनहुम क्या तुम उनसे डरते हो, आ क्या तख्शौना खाशिया यख्शा, तख्शौना तुम डरते हो हम उनसे, अल्लाह ने फरमाया फल्लाहु तो अल्लाह अहक्कु ज़्यादा हक रखता है अन तख्शौहु के तुम उससे डरो, तुम उनसे डरते हो हालांकि अल्लाह ज़्यादा हक रखता है कि तुम अल्लाह से डरो, इन कुंतुम मुमिनीन अगर तुम हो ईमान वाले, अगर ईमान है तो अल्लाह ज़्यादा हक रखता है कि तुम अल्लाह से डरो। जी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, इसके बाद सफ़ा नंबर 189 है, आज के हमारी क्लास का तीसरा सफ़ा है, पारा नंबर 10 चल रहा है अल्लाह की तौफीक से, आज पारे नंबर 10 का दूसरा सेशन है हमारा जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमारा 10वां पारा निसफ हो जाएगा। इस पेज पर आयत नंबर 14 से लेकर आयत नंबर 20 है, इन आयात को मुख्तलिफ मौजूआत के अंदर तकसीम किया गया है, वही जिहाद का किताल का जिक्र है, और इसी तरह
मसाजिद को आबाद करने के बारे में जिक्र है कि मसाजिद को आबाद करने वाले लोग कौन होते हैं, उनकी क्या निशानियां होती हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कातिलूहुम, उनसे किताल करो, उनसे लड़ाई करो, युअज्जिबहुमुल्लाह, किताल तुम करोगे अजाब उन्हें अल्लाह देगा, युअज्जिब अजाब देगा, हुम उन्हें अल्लाह, अल्लाह अल्लाह उन्हें अजाब देगा, भी आई दी कुम तुम्हारे हाथों से, अल्लाह उन्हें तुम्हारे हाथों से अजाब देगा। नंबर एक, ये उनकी पहली सजा है कि अल्लाह उन्हें तुम्हारे हाथों से सजा देगा, अजाब देगा। नंबर दो, व युख्ज़िहिम, और अल्लाह उन्हें रुसवा करेगा, अख्ज़ा युख्ज़ी अस्लम युस्लिमु के पैटर्न पर अख्ज़ा युख्ज़ी रुसवा करना, ठीक है, इसी से खिज़्युन भी है, खिज़्युन रुसवाई, व युख्ज़िहिम, और अल्लाह उन्हें रुसवा करेगा। नंबर तीन, वयंसुरकुम, और अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा, अलैहिम उनके मुकाबले में। नंबर चार, वयशफी, और अल्लाह शिफा देगा, सुदूर कौमी मुमिनीन, मोमिनों के दिलों को, अल्लाह मोमिनों के दिलों को ठंडा कर देगा, मतलब उनको अजाब देकर अल्लाह मोमिनों के दिलों को ठंडा कर देगा। तो ये अल्लाह के चार इनामात है। पाँचवा, वयुज़हिब, और अल्लाह ले जाएगा, गैज़ कुलूबिहिम, उनके दिलों का जो गैज है अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको ले जाएगा, जो कुछ उनके दिलों के अंदर बोग्ज है, जो कुछ है अल्लाह उसको ले जाएगा, और जो कुछ उनके दिलों में गुस्सा है अल्लाह उसको ले जाएगा। और नंबर पांच या नंबर छह, वयतूबुल्लाहु आला मन यशा, और अल्लाह रब्बुल इज्जत तोबा कबूल करता है जिसकी चाहता है। अच्छा, यहां पर इसका यह तर्मा भी किया गया, अल्लाह जिसकी चाहता है तोबा कबूल करता है। और याद रखिए, जो तौबा का मतलब होता है वो मुतवज्जे होना भी होता है, तौबा का मतलब रुजू करना भी होता है, पलटना भी होता है, और आप लेवल वन से ये पढ़ते आ रहे हैं। वयतूबुल्लाहु, और अल्लाह मुतवज्जे होगा, या अल्लाह मुतवज्जे होता है, आला मन यशा, जिस पर चाहता है, अल्लाह जिस पर चाहता है अल्लाह उसकी तरह मुतवज्जे होता है। वल्लाहु, और अल्लाह अलीमुन, जानने वाला है, और हकीमुन, हिकमत वाला है, अल्लाह रब्बुल इज्जत जानने वाला और हिकमत वाला है। तो ये अल्लाह का काम है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत मोमिनों के दिलों को भी ठंडा करेगा, मोमिनों के दिलों के अंदर जो भी गैज़ो गज़ब मुशरिकीन के बारे में है उनको फतह नसीब करके अल्लाह रब्बुल इज्जत उस गैज़ो गज़ब को भी ले जाएगा, और अल्लाह रब्बुल इज्जत जिस पर चाहता है मुतवज्जे होता है, क्योंकि अल्लाह जानने वाला और हिकमत वाला है। अम हसिबतुम, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, बड़ी खूबसूरत आए। अम हसिबतुम, या तुमने ये गुमान कर लिया है, या तुमने ये गुमान कर लिया है, अंतु तरकू, फेल मजहूल है, देखें पैसी वाइज, अंतु तरकू, अन की वजह से नून गिर गया आखिर से, असल में था तो तरकू ना, या तुम ये समझ बैठे हो, तुमने ये गुमान कर लिया, अंतु तरकू, ये कि तुम्हें छोड़ दिया जाएगा, वलम्मा, और हरगिज नहीं, या अलमिल्लाहु, अल्लाह ने देखा, और हरगिज नहीं अल्लाह ने देखा, अल्लादीना, उन लोगों को जो, या जिन्होंने, जाहदु मिनकुम, तुम में से जिहाद किया, अल्लाह ने उन लोगों को नहीं देखा जिन्होंने तुम में से जिहाद किया। अच्छा, या अलम का लफ्जी मतलब तो होता है जानना, तो अल्लाह ने उन लोगों को नहीं जाना जिन्होंने तुम में से जिहाद किया, हालांकि अल्लाह रब्बुल इज्जत तो आने वाले वक्त के बारे में भी इल्म रखता है, लेकिन मतलब ये कि अभी तक वो लोग जाहिर नहीं हुए, अलग नहीं हुए जिन्होंने तुम में से जिहाद किया। यानी क्या तुम ये समझते हो कि बगैर जिहाद किए अल्लाह की राह में निकले ही तुम्हें छोड़ दिया जाएगा? अम हसीब तुम अंतु तरकू, यानी तुम बगैर आजमाइश के ही तुम चाहती हो कि तुम्हें छोड़ दिया जाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत तो तुम्हें आजमाना चाहता है ताकि खोटे और खरे की, सच्ची और झूठे की पहचान हो जाए। अल्लाहु अकबर, ये पहली चीज़ है कि ना तुमने अभी तक, या उन लोगों को जाने बगैर जिन्होंने जिहाद किया। दूसरी चीज़, वलम यत्तखिज़ू मिन दूनिल्लाहि वला रसूलिही वलल मुमिनीना वलीजा, वलम यत्तखिज़ू, और नहीं उन्होंने पकड़ा, या नहीं उन्होंने बनाया, मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के अलावा, वला रसूलिही, और ना ही उसके रसूल के अलावा, वलल मुमिनीना, और ना ही मोमिनों के अलावा, वली जतन, कोई जिगरी दोस्त। वली जतन क्या कहते हैं? दिली दोस्त, जिसके साथ इंसान के दिल की रगबत होती है,
उसको क्या कहते हैं, वलीजा। यानी तुम ये गुमान कर बैठे हो कि तुम्हें छोड़ दिया जाएगा, हालांकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अभी तुम में से उन लोगों को जिन्होंने जिहाद किया और उन लोगों को जिन्होंने अल्लाह, उसके रसूल और मोमिनों के अलावा किसी को दिलो दिली दोस्त नहीं बनाया, अभी तक वो लोग तो जाहिर हुए ही नहीं, ये आजमाइश तो आई ही नहीं। वल्लाहु और अल्लाह खबीरुन, जानने वाला है, बिमा तामलून, जो तुम अमल करते हो, जो तुम अमल करते हो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके बारे में खबर रखने वाला है। अगले मौजू के अंदर बड़ा खूबसूरत मौजू शुरू हो रहा है और वो अल्लाह की मसाजिद के बारे में और मस्जिद हराम के बारे में। अगरचे यहाँ पर जमा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया मसाजिद अल्लाह, लेकिन इससे मुराद मस्जिद हराम है, मस्जिद हराम है। क्या वजह है कि मस्जिद हराम के लिए मसाजिद अल्लाह, अल्लाह की मसाजिद का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया? क्योंकि तमाम मसाजिद की जो असल है वो मस्जिद हराम है, या हर मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ने वाले जिस तरह मुतवज्जे होते हैं वो मस्जिद हराम है। तो आप कह दीजिए इस वजह से मस्जिद हराम को क्या कहा गया, मसाजिद अल्लाह। अल्लाह ने फरमाया मा काना, नहीं है, लिल मुशरिकीना, मुशरिकीन के लिए, मुशरिकीन के लिए नहीं है, या मुशरिकीन को जेब नहीं देता, अन यामुरु, ये कि वो आबाद करें, यामुरु इमारत इसी से है, ये कि वो आबाद करें, मसाजिद अल्लाह, अल्लाह की मसाजिद को। मतलब मक्का के अंदर मुशरिकीन मस्जिद हराम को उसका इंतज़ामो इंसराम संभालें, ये जेब नहीं देता। वजह शाहिदीन अला अनफुसिहिम बिलकुफ्र, वो अपनी जानों पर कुफर की गवाही देने वाले हैं, शाहिदीना गवाही देने वाले अला अनफुसिहिम अपनी जानों पर, बिलकुफरी कुफर की, वो तो कुफर की शहादत देने वाले हैं, उलाइका यही वो लोग हैं, हबितत अमालुहुम के उनके अमाल ज़ाया होंगे, यही वो लोग हैं जिनके अमाल ज़ाया होंगे, वफिन नारी और आग में, हम वो खालिदून हमेशा रहेंगे, उनके अमाल ज़ाया हो गए और आग के अंदर वो हमेशा रहेंगे। ये आयत करीमा बड़ी ज़रूरी आयत है, आयत नंबर 17। वजह क्या है कि इस आयत के अंदर उन लोगों का हुक्म है जो कुफर के अंदर अच्छे अमाल करते हैं। देखिए मुशरिकीन मक्का के अमाल हाजियों की खिदमत करना, उनको पानी पिलाना, बैतुल्ला की सफाई करना, बैतुल्ला के अंदर आने वालों का खिदमत करना, उनका अहतमाम करना, उसके इंतज़ाम व इंसराम को संभालना, तामीर करना, ये तमाम काम मक्का के मुशरिकीन सर अंजाम देते थे। लेकिन क्या उनके कुफर के साथ, अल्लाह के साथ शिर्क करने के साथ उनके नेक अमाल ने उन्हें कोई फ़ायदा दिया? अल्लाह ने फरमाया उलाइका हबितत अमालुहुम, उनके अमाल ज़ाया हो गए। तो याद रखिए, बाज़ लोग ये कहते हैं कि वो गरचे काफिर है लेकिन फलाही इंसानी फलाह के और वेलफेयर के बहुत से वो काम करते हैं। हाँ वो काम करते हैं, तो बताइए क्या वो जन्नत को पाने के लिए या अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुक्म पर अमल करने के लिए नेक काम करते हैं? वो काम करते हैं दुनिया के अंदर अच्छा बनने के लिए, बाज़ औक़ात शोहरत के लिए, बाज़ औक़ात मशहूर होने के लिए, और अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्हें उस चीज़ का बदला अता कर देता है दुनिया के अंदर। ना वो ईमान लाए, ना उनका मकसद जन्नत का हुसूल था, ना उनका मकसद इस खिदमत से अजर व सवाब पाना था, अजर व सवाब तो दूर, अजर व सवाब के मिलने पर भी उनका ईमान नहीं, कुफर और शिर्क के अंदर हैं, अल्लाह पर ईमान नहीं रखते। तो अल्लाह ने फरमाया उलाइका हबितत अमालुहुम, उनके अमाल ज़ाया हैं। मतलब वो ये ना समझें कि इन बैतुल्ला का ख्याल रखने पर उन्हें कोई अजर व सवाब दिया जाएगा या उनका कोई बदला होगा, या मक्का के बाद मुशरिकीन अपने आप को मुसलमानों से अच्छा समझते थे, वो ये समझते थे कि हम भी अगर मुसलमान अल्लाह पर ईमान लाए तो हम भी तो बैतुल्ला की, हम भी तो बैतुल्ला के इंतज़ाम को चलाते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया उलाइका हबितत अमालुहुम वफिन नारी हम खालिदून, और आग के अंदर वो हमेशा रहेंगे, जिसकी मौत कुफर पर हुई या शिर्क के अंदर हुई वो हमेशा आग के अंदर रहेगा। हाँ अगर किसी की मौत ईमान पर हुई, गुनाहगार है, तो एक ना एक दिन गुनाहों की सज़ा पाने के बाद उसे जहन्नुम से जन्नत के अंदर दाखिल कर दिया जाएगा, जिसके दिल के अंदर राई के दाने के बराबर भी ईमान मौजूद होगा, तौहीद अल्लाह की मौजूद होगी। अल्लाह ने फरमाया इन्नमा यामुरु,
अब देखें मुशरिकीन तो अल्लाह की मसाजिद को बात नहीं करने वाले, तो फिर अल्लाह की मसाजिद को बात करने वाले कौन है? फरमाया इन्नमा बस यामुरू आबाद करते हैं मसाजिद अल्लाही अल्लाह की मसाजिद को कौन? मन आमना बिल्लाह जो अल्लाह पर ईमान लाए, वल यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन पर, व अकाम अस्सलाता और उसने नमाज कायम की, व आत अज़्ज़कात और उसने ज़कात दी, चार निशानियां। नंबर पाँच, वलम यख्शा इल्लल्लाह और नहीं वो डरा मगर अल्लाह से। ये जिनमें पांच निशानियां हैं ये हैं अल्लाह की मसाजिद को आबाद करने वाले। तो क्या मुशरिकीन मक्का अल्लाह पर आखिरत के दिन पर ईमान लाने वाले हैं? क्या नमाज कायम करने वाले हैं? क्या ज़कात देने वाले हैं? क्या अल्लाह से डरने वाले हैं? नहीं, उनके अंदर तो ये निशानियां नहीं हैं, तो वो कैसे अल्लाह की मसाजिद को आबाद कर सकते हैं? फरमाया फ़ासा उलाइका, करीब है कि यही लोग यानी जिनके अंदर ये पांच अलामात हैं, निशानियां हैं, अन यकूनू मिनल मुहतदीन, ये कि वो हों हिदायत याफ्ता में से। करीब है कि ये पांच सिफात के हामिल अल्लाह की मसाजिद को आबाद करने वाले हिदायत याफ्ता लोग हों। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, मुशरिकीन को मुखातिब किया जा रहा है, अजअल तुम सिकायतल हाजी, क्या तुमने बना लिया है हाजियों को पानी पिलाना? क्या तुमने बना लिया है, सिकाया कहते हैं ना पानी पिलाना, सिकायतल हाज हाजियों को पानी पिलाना, व इमारतल मस्जिद हराम और मस्जिद हराम को आबाद करना, क्या तुमने इसको बना लिया है? किसकी तरह? का क्या मतलब है जी? जैसे, क्या तुमने इसको बना लिया है? जैसे मन, वो शख्स जो आमना बिल्लाही वल यौमिल आखिरी, अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान लाया, वजाहद फी सबीलिल्लाह और उसने अल्लाह की राह में जिहाद किया। यानी क्या मक्का के मुशरिकीन को खिताब है कि क्या तुम ये समझते हो हाजियों को पानी पिलाकर और मस्जिद हराम को आबाद करके उसके इंतज़ाम को चलाकर तुम उस शख्स की तरह हो जाओगे जो अल्लाह पर आखिरत के दिन पर ईमान लाया और उसने अल्लाह की राह में जिहाद किया? नहीं, बराबर नहीं हो सकते। ला यस्तवूना इंदल्लाह, अल्लाह के यहाँ ये बराबर नहीं है। ला यस्तवूना, अल्लाह के यहाँ बराबर नहीं है, इंदल्लाह अल्लाह के यहाँ मतलब अल्लाह के यहाँ ये लोग और ये लोग बराबर नहीं हैं। वल्लाहु और अल्लाह, ला यहदिल कौम अज़्ज़ालिमीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़ालिम कौम को हिदायत अता नहीं करता। अल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो ईमान लाए, वहाजरू और उन्होंने हिजरत की, वजाहदू फ़ी सबीलिल्लाह और उन्होंने अल्लाह की राह में जिहाद किया, बी अम्वालिहिम अपने मालों से, व अनफुसिहिम और अपनी जानों से। यानी ये देखें, अब यहाँ पर ईमान लाने वाले, अल्लाह के नाम में हिजरत करने वाले और जिहाद करने वालों की फजीलत है, अपने मालों और अपनी जानों के साथ जिहाद करने वाले, ये जो लोग हैं अअज़्ज़मु दराजतन इंदल्लाह, ये अल्लाह के यहाँ दर्जे के एतबार से बड़े अजीम हैं, अअज़्ज़मु दराजतन बड़े दर्जे वाले हैं इंदल्लाह अल्लाह के यहाँ, व उलाइका और यही लोग हैं, हुमुल फाइज़ून और यही वो लोग हैं जो फला पाने वाले हैं, और यही लोग हैं फला फाइज मतलब फाइज होता है कामयाब होने वाले, कामयाबी पाने वाले, फला पाने वाले यही लोग हैं, कामयाब होने वाले, फला पाने वाले यही लोग हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौफीक से अल्हम्दुलिल्लाह हमने सफ़र नंबर 189 मुकम्मल किया। तो आज के सेकेंड लास्ट पेज की तरफ चलते हैं, सफ़र नंबर 190 की तरफ चलते हैं। इस सूरत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस पेज में आयत नंबर 21 से लेकर 26 तक इन लोगों का, ये जो ईमान लाने वाले, हिजरत करने वाले, जिहाद करने वाले लोग हैं, अल्लाह की मसाजिद को बात करने वाले लोग हैं, तमाम जो अच्छी सिफात गुजरी उनका बदला बयान किया। फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारी मोहब्बत किसके साथ होनी चाहिए इस मौजू को बयान किया, और उसके बाद गज़वाए हुनैन का ज़िक्र है। तो चलिए हम सफ़ा नंबर 190 को शुरू करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, ये जो लोग हैं आमनू जो ईमान लाए, व हाजरू और उन्होंने हिजरत की, व जाहदू फ़ी सबीलिल्लाह और उन्होंने अल्लाह की राह में जिहाद किया, बी अम्वालिहिम व अनफुसिहिम, उनकी क्या फजीलत है, उनका क्या अजर है, उनका क्या सिला है, युबश्शिरुहुम रब्बुहुम, खुशखबरी देता है उनको उनका रब,
بِرَحْمَتِ مِنْهُ اپنی رحمت کی، وَرِضْوَان اور اپنی رضامندی کی، اللہ ان سے راضی ہو گیا، وَجَنَّاتٍ اور جنات کی، لَهُمْ ان کے لیے، فِيهَا اس میں، نَعِيمٌ نعمتیں ہیں، مقیم ہمیشہ رہنے والی، ایسی نعمتیں ہیں جو ختم نہیں ہوں گی۔ اللہ اکبر، وہ جنت کی نعمتیں جن کے بارے میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ما، جن کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما لا عین رأت، کبھی کسی آنکھ نے انہیں دیکھا ہی نہیں، ولا اذن سمعت، کبھی کسی کان نے انہیں سنا ہی نہیں، ولا خطر علی قلب بشر، کبھی کسی انسان کے دل میں ویسا خیال ہی نہیں آیا جیسی جنت کی نعمتیں ہیں۔ تو نہ صرف یہ نعمتیں انہیں دی جائیں گی بلکہ نعیم و مقیم، یہ ہمیشہ والی نعمتیں ہوں گی، خالدین فیہا ابدا، خالدین وہ ہمیشہ رہیں گے، فیہا اس میں، ابدا ہمیشہ ہمیشہ، وہ اس جنت کے اندر ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ جی، تو نعیم کا کیا مطلب ہے؟ نعمت کے معنی میں، نعیم کا مطلب نعمت کے بارے میں، اور تیسویں بارے میں بھی آئے نا، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، پھر تم سے ضرور سوال کیا جائے گا اس دن قیامت کے دن، عن النعیم نعمتوں کے بارے میں، جو دنیا میں اللہ نے نعمتیں عطا کی تھی۔ جی، ان اللہ بے شک اللہ عندہ اس کے پاس، اجر عظیم بڑا اجر ہے، بے شک اللہ کے پاس بڑا اجر ہے۔ تو اللہ رب العزت سے جب بھی ایسی آیات پڑھیں جن کے اندر اہل جنت کا ذکر ہو تو اللہ رب العزت سے جنت کا سوال کیا کریں، اللہ رب العزت سے یہ ہمیشہ رہنے والی نعمتوں کا سوال کیا کریں، دنیا کی زندگی میں اللہ رب العزت سے استقامت کا سوال کیا کریں۔ تو نعیم جو ہے یہ اگرچہ یہ واحد ہے لیکن جمع کے معنی میں ہے، جیسے ماں ان پانی ہوتا ہے کہ ایک لفظ بول کر پوری جنس مراد لی جاتی ہے، تو اسی طرح نعیم بول کر تمام نعمتوں کی اقسام کو مراد لیا گیا۔ جی، اللہ رب العزت نے فرمایا، یا ایہا الذین آمنو، اے ایمان والو، لا تتخذو، نہ تم بناؤ، آباءکم اپنے آباء اجداد کو، و اخوانکم اور اپنے بھائیوں کو، تم اپنے آبا کو اور اپنے بھائیوں کو نہ بناؤ، اولیاء دوست، ولی، ولی ان کی جمع اولیاء، اردو میں بھی آپ اولیاء ہی استعمال کرتے ہیں، تم اپنے بھائیوں اور اپنے آبا کو دوست نہ بناؤ۔ کس صورت میں؟ ایک صورت کے اندر، اور وہ صورت اللہ رب العزت نے کیا بیان فرمائی، ان استحب الکفر علی الایمان، ان استحب، اگر وہ پسند کریں الکفر، کفر کو، علی الایمان ایمان پر، اگر وہ ایمان پر کفر کو پسند کرتے ہیں تو پھر تمہیں بھی چاہیے کہ تم انہیں دوست نہ بناؤ۔ مطلب اگر تمہارے باپ یا تمہارے بھائی کفر میں رہنا پسند کرتے ہیں تو تمہیں چاہیے تم انہیں اولیاء نہ بناؤ۔ وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ، وَمَنْ يَتَوَلَّا، اور جس نے دوست بنایا، وَمَنْ اور جس نے يَتَوَلَّا دوست بنایا، ہم انہیں، مِنْكُمْ تم میں سے، فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، تو یہی لوگ ہیں ظالم، یہی لوگ ہیں ظلم کرنے والے۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ بہت سے یعنی ایسے واقعات آئے کہ بعض لوگوں نے اسلام قبول کر لیا اور ان کے آبا و اجداد اور ان کے بھائی کفر پر باقی رہے۔ تو اس کے اندر اب اسلام کو اللہ رب العزت نے فتح بھی عطا کر دی، فتح مکہ کے بعد کی سورت توبہ، اب بھی اگر تمہارے آبا و اجداد میں سے یا تمہارے بھائیوں میں سے، تمہارے قریبی رشتہ داروں میں سے کوئی کفر پر باقی رہنا پسند کرتا ہے تو تمہیں چاہیے تم انہیں قریبی دوست، ولی کہتے ہیں، گہرا دوست، قریبی دوست، تم نے قریبی دوست ہے مت بناؤ، بے شک یہی ظلم، اور جس نے انہیں دوست بنایا وہ ظلم کرنے والے ہیں۔ جی، بڑی خوبصورت آیت، آیت نمبر 24، ایک معیار بیان کر دیا گیا اس آیت کریمہ میں، قل، کہہ دیجئے، ان کان آباؤکم، اگر ہیں تمہارے آبا و اجداد، و ابناؤکم اور تمہارے بیٹے، ابن کی جمع آبا، ابن ان کی جمع ابنا، اور تمہارے بیٹے، وَإِخْوَانُكُمْ اور تمہارے بھائی، وَأَزْوَاجُكُمْ اور تمہارے جوڑے، مطلب تمہاری بیویاں یا تمہارے خاوند، وَعَشِيرَتُكُمْ اور تمہارے قریبی رشتہ دار،
व अमवाल और माल, और माल कौन से माल, व अमवाल इक्तरफ तुमूहा जिन मालों को तुमने कमाया, इक्तरफ तुमूहा जिन्हें तुमने कमाया, व तिजारतुन और तिजारत, तख्शौन कसादहा जिसके मांद पड़ जाने से तुम डरते हो, तख्शौन तुम डरते हो, कसादहा उसके मांद पड़ जाने से, व मसाकिनु और रिहाइश गाहें, मसाकिन घर, मस्कन की जमा मसाकिन, तरदौनहा जिन्हें तुम पसंद करते हो। अब ज़रा देखें यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कितनी चीज़ों को शुमार किया मेरे साथ गिने, आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अमवालुन इक्तरफ्तुमूहा व तिजारतुन तख्शौना कसादहा व मसाकिन तरदौनहा। तो ये कितनी चीज़ें हो गई, आठ चीज़ें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन आठ चीज़ों को, यानी ये जो दुनिया के अंदर जिनको तुम पसंद करते हो, चाहे वो तुम्हारे करीबी रिश्तेदार हैं, तुम्हारी तिजारतें, तुम्हारे माल, तुम्हारी रिहाइश गाहें, ये सारी चीज़ें इनकाना अगर हैं, इनकाना अगर हैं, ये सारी चीज़ें क्या हैं, अहब्बा ज़्यादा पसंदीदा, अहब्बा जो है ये क्या है, इसम तफदील जिसमें ज़्यादा का माना पाया जाता है, अहब्बा अकबर की तरह, अहब्बा ज़्यादा पसंदीदा, इलैकुम तुम्हारी तरफ, अगर ये तुम्हारे हाँ ये आठ चीज़ें ज़्यादा पसंदीदा हैं किसके मुकाबले में, मिनल्लाही अल्लाह के मुकाबले में, व रसूल ही और उसके रसूल के मुकाबले में, व जिहादिन फ़ी सबील ही और अल्लाह की राह में जिहाद करने के मुकाबले में, ये चीज़ें अगर तुम्हें अल्लाह उसके रसूल और अल्लाह की राह में जिहाद करने से ज़्यादा महबूब हैं, फ़तरब्बसू बस तुम इंतज़ार करो, तरब्बसा ये तरब्बसू, तदब्बरा ये तदब्बरू के स्टाइल पर क्या मतलब, फ़ेल अमर है फ़तरब्बसू बस तुम इंतज़ार करो किसका, हत्ता यहाँ तक के, यती अल्लाह भी अमरी ही अल्लाह ले आए अपना हुक्म, यती अल्लाह ले आए अल्लाह भी अमरी अपना हुक्म, वल्लाहु और अल्लाह, ला यहदिल कौम अल फासिकीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फासिक कौम को हिदायत अता नहीं करता। मतलब अगर ये चीज़ें तुम्हारे यहाँ अल्लाह उसके रसूल और अल्लाह की राह में जिहाद करने से ज़्यादा महबूब हो गई हैं तो याद रखो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये फिसक की अलामत है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फासिक कौम को पसंद नहीं करता। तो इसकी तशरीह के अंदर कई एक या तफसीर के अंदर कई एक अहादीस को बयान किया जा सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई तुम में से उस वक्त तक कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता जब तक कि मैं, हत्ता अकूना अहब्बा इलैही, यहाँ तक कि मैं उसे ज़्यादा महबूब ना हो जाऊँ उसके, मिन वालिद ही उसके वालिद से, व वलद ही और उसकी औलाद से, व नास यजमाइन और तमाम लोगों से, जब तक कि मैं तमाम लोगों से ज़्यादा उसे महबूब ना हो जाऊँ, और हज़रत उमर की हदीस के मैं उसे उसकी जान से भी ज़्यादा महबूब ना हो जाएं, तब तक तुम में से कोई कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता। फ़तरब्बसु हत्ता यअती अल्लाहु बिअम्रिही वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन। अल्लाहु अकबर। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये दुआ किया करें तो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे दिलों में अपनी, अपने रसूल की और अपनी राह में जिहाद करने की मोहब्बत को इन तमाम दुनियावी चीज़ों की मोहब्बत से ज़्यादा करे, और अगर कभी इस्लाम हम में से इन में से किसी चीज़ का मुतालबा हमसे करता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इस्तिकामत अता करे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें तौफीक अता करे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये जो आयत नंबर 25, 26 और इसके बाद आयत नंबर 27 है, इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ग़ज़वा हुनैन का तज़किरा किया। ग़ज़वा हुनैन, हुनैन जो है ये मक्का और ताइफ़ के दरमियान की एक जगह है। फतह मक्का के बाद जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि हवाज़न, सकीफ और दूसरे कुछ ताइफ़ और ताइफ़ के इर्द गिर्द के कुछ कबाइल मुसलमानों पर हमले का इरादा रखते हैं और अपनी कुव्वत को जमा कर रहे हैं, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के 18 या 19 दिन के बाद उनका इंतज़ार नहीं किया, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा में से 12,000 की तादाद को लेकर उनकी तरफ निकले। अब हुआ ये कि सहाबा की तादाद 12,000 है,
इस्लाम के अंदर ये तकरीबन पहला गजवा था जिसमें सहाबा की तादाद इतनी ज्यादा है। तो कुछ लोगों के दिल के अंदर ये ख्याल आया कि आज तो पिछले गजवात में तो हमारी तादाद कम हुआ करती थी, तो आज तो हमारी तादाद बड़ी ज्यादा है। अल्लाह पर तवक्कुल कुछ कम हो गया और तादाद पर भरोसा ज्यादा हो गया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने गजवाए हुनैन के की इब्तिदा में मुसलमानों के पांव उखड़ गए। क्या मतलब जी पांव उखड़ गए? कि वो अपनी जगह से हिल गए। मुशरिकीन ने ये जो हवाजन के कबाइल थे, ये तीर अंदोजी के अंदर ये बड़े माहिर लोग थे। जब उनके तीर अंदाजों ने एक ही बार हमला किया पहाड़ों की चोटियों से छुपकर, तो मुसलमानों के पांव उखड़ गए। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 100 के करीब सहाबाए किराम के साथ मैदान के अंदर साबित कदम रहे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाए किराम को बुला रहे थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी बुला रहे थे, मुजाहिदीन को बुला रहे थे। और क्या कह रहे थे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, अनन नबी ला कज़िब अनबनु अब्दुल मुत्तलिब, मैं कोई झूठा नबी नहीं हूँ, मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूँ। मतलब अपने दादा की तरफ अपनी निस्बत की कि मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूँ, मैं कोई झूठा नबी नहीं हूँ कि मैदान जंग के अंदर मैं कुफार के हमले की ताब ना लाते हुए मैं मैदान जंग से वापस पलटूँ। तो इन तमाम वाकयात की तरफ इशारा है। अब तर्जमा सुनिए, आपने तफसीर सुन ली। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, लक़द नसरकुमुल्लाहु, अलबत्ता तहकीक मदद की तुम्हारी अल्लाह ने, फ़ी मवातिना कसीरा, बहुत सारी जगहों पर अल्लाह ने तुम्हारी बहुत सारी जगहों पर मदद की। ख़ास कर एक जगह बयान की, व यौम हुनैन, और हुनैन के दिन, हुनैन के दिन अल्लाह ने तुम्हारी ख़ास मदद की। मवातिना कसीरा यानी उसके अलावा भी अल्लाह ने मदद की, लेकिन एक को खसूस ख़ास जिक्र किया गया। वजह आगे आ रही है, ईद जब अजबत कुम अजबत पसंद आ रही थी कुम तुम्हें, जब पसंद आ रही थी तुम्हें कसरत तो कुम तुम्हारी कसरत, अल्लाह ने हुनैन के दिन तुम्हारी मदद की जब तुम्हें तुम्हारी कसरत पसंद आ रही थी, जब तुम्हें तुम्हारी कसरत पसंद आ रही थी। अच्छा, तुम्हें तुम्हारी कसरत पसंद आ रही थी तो क्या तुम्हारी इस कसरत ने तुम्हें कुछ फ़ायदा दिया 12,000 के लश्कर ने? अल्लाह ने फरमाया, फलम तुगनी, बस नहीं कसरत ने फ़ायदा दिया, अन कुम तुम से शैयन, कुछ भी इस कसरत ने तुम्हें कुछ भी फायदा नहीं दिया। वदाकत, और तंग हो गई, अलैकुम तुम पर, अल अर्दु जमीन, अर्द अरबी जबान में मोनस इस्तेमाल होता है, इस वजह से दाका की मोनस दाकत फिल माजी, ज़ैक से तंग हो गई तुम पर जमीन, बीमा राहुबत जो कुशादा थी, जो जमीन बड़ी कुशादा थी वो तुम पर तंग हो गई। तुम फिर वल्लई तुम वापस, तुम पलटे मुदबिरीन वापस पलटते हुए, तुम पीठ दिखाते हुए वापस पलटे। फिर क्या हुआ? तुम अनज़लल्लाहु, फिर नाजिल किया अल्लाह ने, सकीनतहु अपनी सकूनत, फिर अल्लाह ने अपनी तरफ से तुम पर सकीनत नाजिल की, फिर अल्लाह ने अपनी तरफ से सकीनत नाजिल की, आला रसूल ही अपने रसूल पर, वह आलल मोमिनीन और ईमान वालों पर, वह अनजला जुनूदन, और अल्लाह ने ऐसे लश्कर, जुंद उनकी जमा जुनूद लश्कर, या जुंदी उन कहते हैं एक फौजी को जुंदी, और जुनूद अल्लाह ने ऐसे लश्कर नाजिल किए, लम तरौहा, जिनको तुम नहीं देख रहे थे। तो इस आयत करीमा से पता चला कि जैसे गजवाए बदर में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरिश्तों के जरिए से मदद की थी, बिल्कुल इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने गजवाए हुनैन में भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम के फरिश्तों के जरिए मदद की। वह अनज़ला जुनूदन लम तरौहा, तुम उन्हें नहीं देख रहे थे या तुमने उन्हें नहीं देखा। वअज़्ज़बल्लज़ीन कफरू, अल्लाह ने अज़ाब दिया उन लोगों को जिन्होंने कुफर किया, मतलब अल्लाह ने शिकस्त की सूरत में उन्हें अजाब दिया। वज़ालिका, और यही है जज़ाउल काफिरीन, काफिरों का बदला, और यही है काफिरों का बदला। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौफीक से हमने आज के 4 सफ़ात मुकम्मल किए। तो चलिए आज का आखिरी पेज पढ़ते हैं ताकि 10वां पारा हमारा निसफ हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह, हर सेशन में हम 5 सफ़ात पढ़ते हैं, इस तरह 4 सेशन के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमारा एक पारा मुकम्मल होता है। तो आज हमारा 10वें पारे का दूसरा सेशन है और हमारा 10वां पारा निसफ होने जा रहा है। सूरत तौबा आज हमने शुरू की, सूरत तौबा की आयत नंबर 27 से लेकर आयत नंबर 31 तक इस सफ़ा नंबर 191 पर मौजूद है।
موضوعات کے اندر اللہ رب العزت نے توبہ قبول کی مشرکین کے بارے میں، اور اگر کوئی کفار مسلمانوں کی ماتحتی کے اندر رہنا چاہتے ہیں تو وہ کیسے رہ سکتے ہیں، اور یہود و نصارہ کی کچھ باطل عقائد کے بارے میں. جی ثم یتوب اللہ، پھر اللہ رب العزت، میں نے پہلے بھی کہا کہ توبہ کے مختلف ترجمے ہیں، پھر اللہ رب العزت متوجہ ہوا یا اللہ نے توبہ قبول کی، یا اللہ توبہ قبول کرتے ہیں، من بعد ذالک، اس کے بعد، اعلی من یشا، جس پر چاہتا ہے، واللہ اور اللہ غفور الرحیم، معاف کرنے والا، رحم کرنے والا ہے. تو گویا کہ اس آیت نمبر 27 سے یہ غزوہ حنین سے متعلق ہے. اس آیت کے اندر وہ مسلمان مجاہدین جو غزوہ حنین کے اندر کفار کے حملے کی تاب نہ لاتے ہوئے اپنے قدموں کے بل واپس پلٹے تھے، اللہ رب العزت نے ان کی توبہ کو قبول کر لیا، اور اللہ معاف کرنے والا، رحم کرنے والا ہے. گزر چکا ہے کہ میدان جنگ کے اندر واپس پلٹنا یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے، یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے کہ جنگ کے دن پیٹ پھیر کر بھاگنا یا واپس پلٹنا، دو صورتوں میں جائز ہے، اور وہ تفصیل اس سے پہلے سورۃ الانفال وغیرہ میں تفصیل سے گزر چکی ہے. تو یہاں پر اللہ رب العزت نے ان لوگوں کی توبہ کو قبول کیا، اور اللہ معاف کرنے والا، رحم کرنے والا. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، انما المشرکون نجس، مشرکین تو ناپاک ہیں، مشرکین تو ناپاک ہیں. یہ ناپاکی دونوں طرح کی ہو سکتی ہے، ظاہری بھی اور باطنی بھی. باطنی کے ان کے دل میں کفر اور شرک ہے، غیر اللہ کی عبادت ہے، غیر اللہ کی محبت ہے. ظاہری کیونکہ وہ مسلمان نہیں ہے، دن میں 5 مرتبہ وضو بھی نہیں کرتے، طہارت کا اس طرح اہتمام بھی نہیں کرتے جیسے دین اسلام کے اندر ترغیب دی گئی ہے. فرضی غسل ہے، وضو ہے، دیگر مواقع پر وضو یا غسل ہے. تو فرمایا کہ مشرکین ناپاک ہیں، نجس ہیں. فلا یقرب المسجد الحرام، وہ مسجد حرام کے قریب نہ آئیں. بالکل اس کا جو تعلق ہے وہ سورۃ التوبہ کی ابتدا کے ساتھ ہے، کہ سورۃ التوبہ کی ابتدا میں جس اعلان کا، یعنی 9 سن ہجری کے موقع پر جس اعلان کا ذکر کیا گیا تھا، اسی کے اندر، یعنی اس آیت کا تعلق بھی اسی اعلان کے ساتھ ہے کہ ایمان والو، شرک کرنے والے یہ جو مشرک ہیں، یہ ناپاک ہیں، یہ مسجد حرام کے قریب بھی نہ بٹکیں. بعد عامہم ھذا، اس سال کے بعد، یہ آخری سال ہے جو عہد کی پاسداری کا سال ہے، اس کے بعد یہ مسجد حرام کے قریب بھی نہ آئیں. تو یہاں پر اکثر مفسرین نے مسجد حرام سے مراد کیا لیا، حرم کی حدود لیا، کہ جس کے اندر کسی کفار کا داخلہ جائز نہیں ہے. اور آج بھی آپ کے علم میں ہے، جو لوگ حج عمرے پر جاتے ہیں ان کے علم میں ہے کہ مدینہ منورہ کا جو حرم ہے یا مکہ مکرمہ کا جو حرم ہے، چاروں طرف سے جو حرم کی حدود ہے، اس کے اندر کسی غیر مسلم کا داخلہ جائز نہیں ہے. وَإِنْ خِفْتُمْ عَيْلَةً، اور اگر تم ڈرو، عَيْلَةً مفلسی سے، فقیری سے، محتاجی سے. ہوا اس طرح کہ بعض لوگوں کے دل کے اندر یہ خیال آیا کہ اب اگر مشرکین اگلے سال سے حج کرنے یا عمرہ کرنے نہیں آئیں گے یا بیت اللہ کی زیارت کے لیے نہیں آئیں گے تو ہماری شاید تجارتیں نہ کچھ کم پڑ جائیں، کیونکہ کثرت سے لوگ آتے تھے، عرب کے قبائل آتے تھے، تجارت چلتی تھی مکہ کے لوگوں کی. اب اگر وہ نہیں آ رہے تو کہیں تجارت مان نہ پڑ جائے. تو اللہ نے فرمایا وَإِنْ خِفْتُمْ عَيْلَةً، اور اگر تم ڈرتے ہو مفلسی سے، فَسَوْفَ تُعَنْ قَرِيب يُغْنِيكُمُ اللَّهُ، اللہ تمہیں غنی کرے گا. کیوں ڈرتے ہو تم مفلسی سے؟ اللہ تمہیں غنی کرے گا. مِنْ فَضْلِهِ، اپنے فضل سے، انشاءہ، اگر اس نے چاہا. اِنَّ اللَّهَ، بے شک اللہ، علیم، علم رکھنے والا، حکیم، حکمت والا ہے. اور اس کے بعد اتنی کثرت سے لوگ، اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ وَالْفَتْحُ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا، لوگ فوج در فوج دین اسلام میں داخل ہوئے اور مسلمان ہی اتنی کثرت سے حج عمرے کے لیے اور بیت اللہ کی زیارت کے لیے آنے لگے کہ مکہ والوں کا یہ جو ڈر تھا، یہ ڈر ان کے دل سے نکل گیا کہ کہیں مفلس نہ ہو جائیں لوگوں کے نہ آنے کی وجہ سے. تو اللہ نے فرمایا فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ، سَوْفَ فعل مضارع سے پہلے آتا ہے، ان قریب کے معنی میں، ان قریب اللہ تمہیں غنی کر دے گا، اور اللہ کا یہ وعدہ سچ ثابت ہوا، اللہ نے انہیں غنی کر دیا. اللہ اکبر. اللہ نے فرمایا قاتل الذین، قتال کرو ان لوگوں سے جو
ला युमिनून बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान नहीं लाते, वला बिल यौमिल आखिरी, और आखिरत के दिन पर, वला युहर्रिमून, और नहीं वो हराम करते, मा हर्रम अल्लाह, जिसको अल्लाह ने हराम किया, व रसूलहु, और उसके रसूल ने। नंबर एक ला युमिनून बिल्लाह, नंबर दो वला बिल यौमिल आखिरी, नंबर तीन वला युहर्रिमून मा हर्रम अल्लाह, अल्लाह के हराम करदा को वो हराम नहीं करते, नंबर चार वला यदीनून दीन अल हक, दीन हक को वो दीन नहीं बनाते, वला यदीनूना, और नहीं वो दीन बनाते, दीन अल हक ही, दीन हक को, मिनल्लदीना, उन लोगों में से जो, ऊतुल किताबा, जिन्हें किताब दी गई, हत्ता, यहाँ तक के, युअतुल जिजिया, था वो जिजिया दें, अन यदीन हाथ से, वहुम सागिरून, और वो सागिरून का मतलब वो मातहत हैं मुसलमानों के, वो मुसलमानों की मातहती के अंदर हैं। अब देखें यहाँ पर उन मुसलमानों का जिक्र है कि जो मुसलमान मुल्कों के अंदर रहना चाहते हैं या मुसलमानों के साथ रहना चाहते हैं, लेकिन ना अल्लाह पर ईमान रखना चाहते हैं, वो अल्लाह पर ईमान नहीं लाते, आखिरत के दिन पर ईमान नहीं लाते, अल्लाह के हराम करदा को हराम नहीं कहते, और दीन हक को दीन नहीं बनाते, दीन इस्लाम को कबूल नहीं करते, लेकिन वो किन में से हैं? अहले किताब में से, मिनल लदीना उतुल किताब, उन लोगों में से जिन्हें किताब दी गई, उनसे किताल करो। हाँ, एक सूरत है, हत्ता युअतुल जिजिया, यहां तक कि वो जिजिया दे। तो याद रखे जिहाद इस्लामी के अंदर जब भी दोनों लश्कर आमने सामने आते तो मुसलमान लश्कर की तरफ से कुफार के लश्कर को सबसे पहले दीन इस्लाम की दावत दी जाती है, इस्लाम कबूल कर लें, अगर नहीं कबूल करते तो फिर मुसलमानों की मातहती के अंदर रहो और जिजिया दो। क्या दो जी? जिजिया। और अगर तुम जिजिया भी नहीं देते, इस्लाम भी कबूल नहीं करते, तो फिर ये तलवार हमारा और तुम्हारा फैसला करेगी। तो ये किससे पहले है जी? आप कह लीजिए कि ये जिहाद या लड़ाई से पहले ये शुरूत उनके सामने रख दी जाती। अल्लाहु अकबर। आन यदीन का मतलब है कि उसी हाथ से जिजिया दो, मतलब उसी हाथों हाथ या उसी वक्त जिजिया दो, सलीस तरह में ये किया जा सकता है। अब यहां पर सेकंड लास्ट हमारा आज का टॉपिक है जिजिया। प्लीज टेल मी अबाउट जिजिया। तो जिजिया का मतलब ये है कि अगर कुफार मुसलमानों की मातहती में रहते हैं तो मुसलमान हकूमत के जिम्मे उनकी जान की हिफाजत, उनके माल की हिफाजत, उनके इज्जत और आबरू की हिफाजत है, लेकिन इस्लाम को कबूल ना करने की वजह से मुसलमानों की तरह वो नहीं रहेंगे, बल्कि वो कुछ जिजिया, कुछ महाना या सालाना इस्लामी हकूमत को अदा करके वो मुसलमानों की मातहती के अंदर रह सकते हैं। ठीक है जी, ये मतलब है जिजिया। यहूदों ने सारा की कुछ बातें लिखाई थी, फरमाया वकालतिल यहूदू, और यहूद ने कहा, क्या कहा यहूद ने? यहूद ने कहा उज़ैर इब्नुल्लाह, उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। वकालत नसारा, और ईसाइयों ने कहा अल मसीह इब्नुल्लाह, ईसा अलैहिस्सलाम, अल मसीह अलैहिस्सलाम जो हैं वो अल्लाह के बेटे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने इन अंबिया रसूल को मोजज़ात अता किए, हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को मोजज़ा अता किया, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कई मोजज़ात अता किए। अब लोगों ने उनकी ज़ात के अंदर इतनी मुबालगा राई की कि अल्लाह के साथ इन नबियों रसूलों की इबादत करना शुरू कर दी। देखिए इसी वजह से तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को, बिस्तर मर्ग पर थे जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो सहाबा किराम को ये वसीयत की कि ला तुतरूनी कमा तरती नसारा ईसा इब्न मरियम, मेरी ज़ात के अंदर वैसे मुबालगा ना करना जैसे ईसाइयों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ज़ात में मुबालगा राय की थी। इन्नमा अना अब्दुल्लाह व रसूलु, मैं अल्लाह का रसूल और अल्लाह का बंदा हूँ। तुम भी यही कहना कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और अल्लाह के रसूल थे, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये खदशा था अपनी उम्मत से कि कहीं मेरी उम्मत के अंदर भी कोई ऐसे लोग ना आए कि वो अल्लाह को छोड़कर मेरी इबादत शुरू कर दें, अल्लाह को छोड़कर मुझे पुकारना शुरू कर दें।
तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, मैं अल्लाह का बंदा और उसका रसूल हूँ, मेरी ज़ात के अंदर वैसे मुबालगा राय ना करना जैसे ईसाइयों ने हज़रत ईसा की ज़ात में मुबालगा राय की थी। अल्लाह ने फरमाया ज़ालिका कौलुहुम, ये उनकी बात है, बिअफ़ाहिम उनके मुँहों से, बिअफ़ाहिहिम उनके मुँहों से, उनके मुँहों से ये उनकी बात है, युज़ाहिऊना क़ौलल्लज़ीना कफ़रू मिन क़ब्लु, युज़ाहिऊना वो नकल करते हैं क़ौलल्लज़ीना कफ़रू काफिरों की बात को, मिन क़ब्लु इससे पहले, यानी जिन लोगों ने कुफर किया ये तो बस उनकी बात को नकल कर रहे हैं, क़ातलहुमुल्लाह अल्लाह इनको हलाक करे, अल्लाह इनको हलाक करे, अन्ना युफ़कून ये कहाँ भटकाए जा रहे हैं, ये कहाँ कहाँ बहकते जा रहे हैं, कहाँ कहाँ भटकाए जा रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन्हें हलाक करे कि ये अल्लाह के बंदों को अल्लाह का बेटा करार दे रहे हैं, नाऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक, यानी इतनी बड़ी बात, और इसकी तफसील भी सूरत आले इमरान और सूरतुल आराफ के अंदर भी तफसील से गुजर चुकी है। सवाल किया गया कि ये छोटा सा नून, तो इस छोटे से नून के बारे में किसी कारी साहब से पूछिए, वो आपको तजवीद का एक कायदा बताएंगे जिसका यहाँ बताने का मौका महल नहीं है। आखिरी आयत की तरफ और आखिरी टॉपिक की तरफ चलते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया इत्तखज़ू, उन्होंने बना लिया अहबारहुम अपने उलमा को, वरोहबानहुम और अपने दीनदार लोगों को, दरवेश लोगों को, अपने उलमा और अपने दरवेश लोगों को उन्होंने बना लिया अरबाबन, रब की जमा है अरबाब, उन्होंने अपने नेक लोगों को और अपने उलमा को बना लिया, क्या बना लिया, अरबाब, माबूदान, रब बना लिया, मिन दूनिल्लाह अल्लाह के अलावा, मजीद किसको, वल मसीह बिन मरियमा और हजरत मसीह बिन मरियम को, वमा उमीरो और नहीं उन्हें हुक्म दिया गया था इल्ला मगर लियाबुदु, ये कि वो इबादत करें, इलाह वाहिदा एक इलाह की, हालांकि इन यहूदों नसारा को तो ये हुक्म दिया गया था कि वो एक अल्लाह की इबादत करें, किसी ने उठकर हजरत ईसा को माबूद बना लिया और किसी ने अपने उलमा और नेक लोगों को माबूद बना लिया, उन्हें पुकारना शुरू कर दिया। अल्लाह ने फरमाया ला इलाहा इल्लाहू, नहीं है कोई माबूद मगर वो, सुबहानहू वो पाक है, किस चीज़ से पाक है, अम्मा युशरिकून उससे जो वो शरीक ठहराते हैं, जो वो अल्लाह के शरीक ठहराते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनसे पाक है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किसी को अपना शरीक नहीं बनाया, वो अकेला है, वो इलाह वाहिदा वो एक इलाह है, उसने किसी को अपना शरीक नहीं ठहराया, वो पाक है, सुबहानहू वो पाक है, अम्मा युशरिकून जिससे वो शरीक ठहराते हैं। अब इस आयत की तफसीर के अंदर जब यह आयत करीमा नाजिल हुई तो यहूद में से हजरत अदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिन्होंने दीन इस्लाम कबूल किया, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगे कि अल्लाह के रसूल, हम जो यहूद हैं हमने अपने दीनदार लोगों को या अपने उलमा को इला तो नहीं बनाया था, हम उनकी इबादत तो नहीं करते थे, तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये जो फरमाया कि इत्तखज़ु अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबा मिन दूनिल्लाह, तो इस आयत करीमा का मतलब अल्लाहु अकबर, सवाल समझ आ गया ना आपको, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया बिल्कुल सही हदीस में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अदी से कहा कि अदी ज़रा मुझे बतलाओ, क्या जब तुम्हारे उलमा किसी चीज़ को हलाल कहते थे तो क्या तुम भी उसको हलाल नहीं कहते थे, क्या तुम्हारे उलमा जब किसी चीज़ को हराम कहते थे तो क्या तुम भी उसको हराम नहीं कहते थे, मतलब अल्लाह ने एक चीज़ को हराम किया, दीनदार लोगों ने कहा नहीं ये चीज़ हलाल है, तुमने भी उसको हलाल कहना शुरू कर दिया, अल्लाह ने एक चीज़ को हलाल किया, दीनदार लोगों ने कहा नहीं ये हराम है, तुमने भी उसको हराम कहना शुरू कर दिया, ऐ अदी बतलाओ कि ऐसा नहीं हुआ, अदी ने कहा हाँ अल्लाह के रसूल ऐसा तो हुआ था कि हमने अपने उलमा के पीछे लगकर हलाल और हराम की तमीज़ ही हम भूल गए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया फतिल का इबादत हम, तो अदी यही तो उनकी इबादत है, ऐ अदी उनके हलाल और हराम को हलाल और हराम कहना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हलाल और हराम के मुकाबले में यही तो उनकी इबादत है, अल्लाहु अकबर। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौफीक से आज हमने
दसवें पारे के सफ़ा नंबर 6 से लेकर सफ़ा नंबर 10 तक 5 सफ़ात मुकम्मल किए। सूरत तौबा की इब्तदाई 31 आयात पढ़ी गई और दसवां पारा निसफ हो गया। इंशाल्लाह अगले हफ्ते के दोनों सेशंस के अंदर हमारा दसवां पारा अल्लाह की तौफीक से मुकम्मल होगा। अच्छा सीखने के लिए और कोर्स से भरपूर फ़ायदा उठाने के लिए आप रोज़ाना का सबक दोहराइए, साथ साथ लिखिए और नोट्स मुकम्मल कीजिए, जो पढ़ते हैं उसे किसी को पढ़ाने की कोशिश कीजिए। कोर्स के लिंक्स आपके साथ शेयर किए जाते हैं, कम अज़ कम एक मरतबा और इस सबक को सुना करें, दोहराया करें, पहले देख कर पढ़ा करें और फिर उसके बाद अपने हाफ़ज़े से तर्जमे को दोहराने की कोशिश किया करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको तौफीक अता करे। गफ़ारे मजलिस की दुआ पढ़िए, सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।